हे गाइस, वेलकम टू आवर चैनल अमेजिंग आइडिया विद नीतू झा। कैसे हो आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे गाइस। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। सो गाइस, हे गाइस, तो शाम का टाइम था और मैं और नीपू और भैया और ये नव्यू निकल गए थे कहीं, और कहीं क्या, डॉक्टर के यहाँ, क्योंकि नव्यू को थोड़ा सा तबीयत ठीक नहीं था, फीवर वगैरह हो गया था। आया था जर्नी से, तो उसको लगता है कि थोड़ा सा हो गया, इसी वजह से, जर्नी की वजह से। उसके बाद भैया हम लोग को ड्रॉप कर दिए चौक पे, वहाँ से हम लोग ऑटो ले लिए। और क्योंकि हम लोग 3-4 थे और यहाँ पे इलेक्शन का टाइम चल रहा है, आप लोग को पता है, तो इसी वजह से हम लोग, है ना, उसके बाद ऑटो से निकल गया डॉक्टर के यहाँ और यहाँ पहुँच गए हैं। तो गाइस, नंबर हम पहले से फ़ोन पे लगा चुके थे, क्योंकि ये मेरे ससुराल साइड से नज़दीक पड़ता है, तो नंबर वगैरह मेरे पास था, क्योंकि रिशित को भी वहीं दिखाते थे। उसके बाद हम लोग जब रास्ते क्रॉस कर रहे थे, तो सामने मॉल है और बाहर पार्किंग एरिया में ये बच्चे लोग को जो कार रेसिंग होता है ना, टॉयज़, उससे मतलब गेम चल रहा था। तो नव्यू देख के और रोने लगा कि मम्मा मुझे ये ख़रीद दो। नहीं, मुझे चढ़ना नहीं है, मुझे ख़रीदना है। मतलब चढ़ना तो है ही, साथ में इसको ख़रीदना है, लेके घर आना है। बट किसी तरह हम लोग इसको मना के फिर इसको रेस करवा दिए, और फिर भी ये नहीं मान रहा था, इसको तो ख़रीदना था भाई। बट फिर भी क्या कहते हैं कि बच्चे को थोड़ा सा मना के हम लोग ले आए, और थोड़ा सा हम लोग अंदर भी गए, बट उतना कुछ वीडियो वगैरह नहीं बनाए, क्योंकि बच्चा को साथ में लेके गए थे, बीमार भी था। लेकिन ये है ना, बच्चे बीमार हो चाहे कुछ भी, बाहर निकलते तो मस्ती करने से कहाँ रहते। फिर यहाँ पे थोड़ा बहुत सेल्फ़ी वगैरह हम लोग लिए और फिर हम लोग निकल आए हैं। सो गाइज़, ये है 1 डे पहले का वीडियो, जो इवनिंग टाइम का था। तो हम लोग थोड़ा बहुत मस्ती किए, क्योंकि अब बहनें बहुत दिन के बाद मिले हैं, तो थोड़ा सा तो होता है, लेकिन बच्चे बीमार हैं तो वो अच्छा नहीं लग रहा था। तो फिर सेल्फ़ी वगैरह लिए और फिर निकल लिए। फिर मिलते हैं आप लोग से सेकंड डे में। बहुत अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। सो गाइस, हो रही है बारिश झमाझम। अभी झमाझम वाली नहीं हो रही एक्चुअली, बट हो रही है। और इतना दिन से इतना कड़क धूप, इतना धूप था कि कुछ कहने की बात नहीं है। अभी बारिश हो रही से बहुत अच्छा फील हो रहा है। सो कंटिन्यू ब्लॉग्स में बने रहिए और हम लोग मस्ती करते हैं। सो कंटिन्यू। उसके बाद से हम लोग वेट कर रहे थे कि कब बारिश स्टार्ट होगी, थोड़ा सा तेज़ वाला, और हम लोग यहाँ पे थोड़ा बहुत डांस करने लगे थे। और मैं और नीपू नहीं स्नान किए थे, और बच्चे लोग भी नहीं किए थे, क्योंकि हम लोग ही करवाते हैं सबको, तो ये लोग भी नहीं किए थे। और जो स्नान किए थे वो लोग नहीं आए नीचे। तो यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा हो रहा था बारिश, और प्राची क्या कर रही थी, मग में चापाकल से पानी भर के सबको उड़ा रही थी, सबके ऊपर पड़ा रही थी। और छोटी ना नहाई हुई थी, तो वो थोड़ा सा वीडियो हम लोग को बना रही थी। तो चलो, थोड़ा सा बारिश हुआ तो हम लोग खूब इंजॉय किए, डांस किए, और हम लोग, है ना, गाना लगा के खूब बरसों रे मेगा मेगा और पता नहीं कितने सारे सॉन्ग पे डांस किए, जो कि बहुत सारा क्लिप नहीं भी शूट हुआ है। तो जानते ही हैं आप लोग कि, है ना, भूल जाता है लोग। और फिर छोटी कभी फ्री होती थी तो आके शूट कर लेती थी। फिर हम लोग खूब मस्ती किए, बच्चे लोग को ऐसे, आप लोग खेले हुए हैं कि नहीं अपने बचपन में इस तरह का? तो हम लोग भी बहुत इंजॉय किए। हमारे भी जो मतलब घर में ऐसे सब हम लोग को भी झूला लगाते थे, ऐसे झूला देते थे। जो भी होते हैं ना बड़े लोग, चाचा, मामा, मौसी, हम लोग को भी किए हुए हैं। तो हम लोग भी भतीजा, निप्पू के बाबू, सबको करवाएं बारी से। फिर उसको थोड़ा ऊपर आके करवाएं, क्योंकि उसको तबीयत नहीं सही था, और रक्षित का भी थोड़ा तबीयत सर्दी वगैरह हो गया था, तो उसका भी सही नहीं था। बट वो थोड़ा सा आ गया हम लोग को, क्योंकि हम लोग डांट नहीं सकते उसको, मतलब भतीजा है, थोड़ा सा ज़्यादा होता है ना उसके लिए। और फिर प्राप्ति भी खूब मस्ती की। पानी देखे यहाँ पे अटक गया है चापाकल के पास, तो प्राप्ति उस पानी से खेलने लगी। तो फिर मैं उसको डांट लगाई थी कि तुम भागो यहाँ से, नहीं तो मारेंगे, क्योंकि पानी अटक गया और तुम उस कचरे वाली पानी में खेली। मतलब कचरा नहीं था, बट थोड़ा सा होता है ना गंदा पानी। और उसके बाद बहुत इंजॉय किया हम लोग, गर्ल्स, बहुत मज़ा आया। और आप लोग इस तरह से मज़ा किए हुए हैं कि नहीं? मुझे लगता है कि ऐसा कोई पर्सन नहीं है जो इस तरह से बारिश में मज़ा नहीं किया होगा, मस्ती नहीं किया होगा। बचपन में नहीं तो बड़े होने के बाद, बड़े होने से पहले भी बचपन में, मतलब सबको अच्छा लगता है ना? तो यहाँ पे झमाझम रैनफॉल हो रहा था और हम लोग खूब मस्ती किया, और चापाकल से ही पानी डाल के सब बच्चे को फिर से नहवाई। नीपू, वो पता नहीं वो क्लिप क्या हुआ, शूट हुआ कि नहीं। फिर नीपू सबको नहवा के ले जा रही थी, और मैं सबका कपड़ा चेंज कर रही थी। उसके बाद ऋषित बाहर आ गया, बारिश कम हो गया था। तो ऋषित इतना मस्ती करता नहीं है, इन लोग के साथ थोड़ा सा दूर ही रहता है, जस्ट बिकॉज उसको ये सब उतना कुछ पसंद नहीं है, आप लोग को पता है। तो वो अपना आ गया, मम्मा मतलब बहुत देर से बारिश में थी, तो बेचारा बाहर निकल गया। यहाँ पे नबी का भी देख सकते हैं मुँह, सॉरी, रक्षित का मुँह उतरा हुआ है, क्योंकि इसका भी तबीयत कुछ ठीक नहीं था। और छोटी देख रहे हैं स्नान वगैरह की हुई।
गाइस वेलकम टू आवर चैनल अमेजिंग आइडिया विद नीतू झा। सो आप सुबह का ब्लॉग देखेंगे बारिश वाला जो रेनफॉल हो रहा है और हम लोग सब कोई इंजॉय कर रहे हैं। हम और नीपू और बच्चे। छोटी नहा चुकी थी तो वो नहीं करी तो वो अफसोस कर रही थी, बट हम लोग बहुत इंजॉय किए। उसके बाद मैं रेडी हुई रील्स के लिए। तो मैं कैसी लग रही हूँ? आज छोटी और नीपू मिल के मुझे रेडी की है। गाइस आप लोग बताएंगे कि कैसे लग रहे हैं। और जूरा वगैरह छोटी बनाई है, मेकअप फेस मेकअप नीपू की है और साड़ी मैंने खुद से वेयर किया। ये साड़ी मेरी मम्मी का है। सो मैं कैसी लग रही ज़रूर बताइएगा और कंटिन्यू बने रहिएगा। और गाइस आप लोग मेरे इंस्टाग्राम आईडी चेक आउट कर सकते हैं, सेम आईडी अमेजिंग आइडिया विथ नीतू झा। सो गो एंड चेक आउट, ओके। फिर रील्स चेक करिए, बहुत मज़ा आएगा। तो चलिए अभी मैं लोकेशन ढूंढ रही हूँ। बारिश हुआ है, देख सकते हैं आप, मौसम बादल छाया हुआ है, बहुत तगड़ा बादल छाया हुआ, थोड़ा सा सूखा है। तो मैं सोची कि चलो वीडियो जल्दी जल्दी बनाती हूँ। तो चलिए बने रहिएगा, ओके। मैं आपको अपना फुल लुक शेयर करती हूँ, जो कि मैं कैसी लग रही हूँ प्लीज़ बताइए। साड़ी मम्मी का है, सो आप लोग को पहले बताई हूँ मैं। सो मैं अपना फुल लुक शेयर कर रही हूँ 1 सेकंड। गाइस तो मेरा ना रील्स हो गया है डन और मैं पूरा रील्स वगैरह शूट कर ली हूँ। और अब देख सकते हैं बहुत बारिश हुआ। 1 मिनट में आपको दिखाती हूँ कि पत्तों पे भी कितना पानी है। आप देखिए और देख सकते हैं इन पत्तों पे कितना पानी है, ये देखिए। सो है ना, सो बहुत बारिश हुई, इस बारिश में रील शूट की हूँ और बारिश का ब्लॉग भी आएगा जो कि हम लोग एंजॉय किए हैं। सो मैं पहले बताई हूँ आपको। और बारिश बहुत जम के हुआ, मौसम बहुत अच्छा, इसीलिए मैं इतना मेकअप लगा पाई गाइस, क्योंकि है ना यहाँ का मौसम तो आप जानते ही हैं, अभी बहुत ज़्यादा गर्मी है बिहार में। और मैं आई हूँ तो अपनी मम्मी के गार्डन में, बहुत अच्छा लगता है मुझे वीडियो बनाना, बट होता है ना टाइम पास हो जाता है बातें करते करते, तो नहीं बना पाती हूँ गाइस, सॉरी इसके लिए। मैं बहुत कोशिश करती हूँ कि मैं आप लोग को अच्छा अच्छा ब्लॉग्स दूँ और बहुत अच्छे से बनाऊँ। मम्मी लोग भी बहुत बोलती हैं कि बना लो, बट वो होता है ना कि बातें करने बैठते हैं तो बस उसी में लगे रह जाते हैं। और अभी नीपू आई है, सो भी आपको वीडियो मैं पिछले वीडियो में डाली हूँ कि नीपू आई है, मेरी सेकंड वाली सिस्टर। मैं 3 बहन हूँ, आप लोग को पता है, जो मेरा कंटिन्यू वीडियो देखते होंगे उन लोग को पता होगा गाइस। तो यहाँ देख सकते हैं बहुत अच्छा मौसम है। और ये पापा एक स्टोर रूम बनाए हुए हैं, साइड में है, यहाँ पे इसका गेट है। बस इसमें मतलब गाड़ी वाड़ी का पार्ट्स वगैरह और जो भी घर का होता है ना स्टोरेज, जो बेस्ट चीज़ें रखा रहता है। सो वही मैं दिखा रही थी। सो बहुत अच्छा व्यू आता है, देख सकते हैं एकदम हरा भरा पूरा पड़ा हुआ है गार्डन अभी। और मुझे यहाँ पे बहुत अच्छा लगता है गाइस। मम्मी पापा के घर सबको अच्छा लगता है और यहाँ की फीलिंग जो है मम्मी लोग के साथ, तो उसी में बस टाइम पास हो जाता है। वहाँ पे थी कि काम, बस काम करना है और उसके बाद बच्चों लोग को देखना है, बस रील्स बना लेती थी, टाइम मिलता था। यहाँ तो बस गप में बैठती हूँ, कुछ काम नहीं, फिर भी बहुत टाइम हो जाता है। थोड़ा बहुत बच्चे लोग को भी तो देखना ही है और थोड़ा बहुत लगता है इधर उधर, बट बैठ के गप सप में टाइम निकल जाता है हमारा। और आप लोग को कैसा लग रहा है मेरा ब्लॉग्स, मायके ब्लॉग्स, सो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा गाइज़। और बहुत जल्दी आपको और भी अच्छा अच्छा ब्लॉग्स देखने को मिलेगा। सो क्या कर सकते हैं, नहीं होता है, सो सॉरी गाइस। और टाइमली दे भी नहीं पाते हैं ना, शॉर्ट्स डालते हैं कुछ भी। सो जो भी जितना डालते हैं प्लीज़ आप लोग इसको एंजॉय करिए और मुझे बहुत सारा सपोर्ट करिए। आप लोग को मतलब सपोर्ट करना पड़ेगा, क्योंकि मैं ना मतलब होता है ना जो लेवल धीरे धीरे घटते ही जा रहा है। सो प्लीज़ सपोर्ट मी एंड ट्रस्ट मी, ओके। सो बाय गाइस, सी यू, टेक केयर। फिर मिलेंगे एक न्यू ब्लॉग्स में बहुत सारी अच्छी मतलब मोमेंट्स के साथ, बहुत सारी अच्छी मोमेंट्स, यू अंडरस्टैंड ना। सो प्लीज़ कंटिन्यू वॉच माई वीडियो एंड बाय बाय, सी यू, टेक केयर।